इस पृथ्वी को नष्ट करने के लिए किसी दूसरे ग्रह के लोग नहीं आएंगे। इस पृथ्वी को नष्ट करने के लिए हम ही काफी हैं। हम जंगलों को नेस्तनाबूद कर देंगे, नदियों में भर देंगे प्रदूषण, हवाओं में बारूद बिखेर देंगे, नए नए युद्ध की खोज करेंगे और अपने हथियार बेचेंगे, लोगों के बीच इतनी घृणा भर देंगे कि लोग एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे, प्रेम का कोई नामो निशान नहीं रह जाएगा। हम राष्ट्राध्यक्षों के गुलाम बन जाएंगे, उनके हर हुक्म की तामील करेंगे, उन्हें देवता बनाकर उनकी भक्ति करने लग जाएंगे। वे हमें जिहाद के लिए ललकारेंगे तो हम बंदूक उठाकर अपने ही लोगों को निशाना बनाएंगे। हम जिस डाल पर बैठे हैं उसे काटने लग जाएंगे, फिर पेड़ के साथ धम से गिर जाएंगे। हम अद्भुत लोग हैं, चमत्कारों से भरे हुए हैं हमारे कारनामे। आलिमों और मजलूमों ने इस दुनिया को खूबसूरत बनाया, जालिमों और जाहिलों ने इसे बदसूरत बनाने की कोशिश की। वे अमन चैन भाईचारे के बरक्स हिंसा में यकीन करते रहे। उन्हें मौसिकी पसंद नहीं, वे बंदूक की गोली की आवाज में अपनी निर्मल खुशी खोजते रहे। वे मोहब्बतों के दुश्मन हैं और अच्छे लोगों को बरखिलाफ समझते रहे। नफरत को उन्होंने अपना मरकज बनाया। वे दुनिया की आबादी के 1% नहीं, लेकिन अपने दम से दुनिया को दोजख बनाए हुए हैं। जाहिलों का कोई जाति और धर्म नहीं होता, वे दुनिया के नक्शे में कोई ना कोई तब्दीली करते रहते हैं। उनकी आदमखोरी के किस्सों से तारीख भरी हुई है। वे उल्टे पांव चलते हैं और अपनी खूनी हरकत को अव्वल बताते रहते हैं। वे ईश्वर और अल्लाह की नहीं, शैतानों की पैदावार है। कितना अच्छा कि प्रेम का कोई वायरस हो और उससे सारी दुनिया संक्रमित हो जाए, तानाशाह मनुष्य बन जाए और मनुष्य पहले से श्रेष्ठ मनुष्य। प्रेम से वशीभूत होने के बाद शेर अपनी हिंसा और शिकारी अपना अहंकार छोड़ दे। शेर और मेमने नदी के एक घाट पर अपनी प्यास बुझाए, कहीं कोई डर और संदेह ना हो। परिंदों के समूह गान में हमें संगीत के स्वर सुनाई दे। हरे भरे होने लगे जंगल, उत्ताल लहरों से भर जाए नदियां। दुनिया में नफरत के विषाणु फैल चुके हैं, उन्हें हमारा प्रेम ही नष्ट कर सकता है। कितना अच्छा हो कि दुनिया की सारी भाषाएं खत्म हो जाए और प्रेम ही हमारे संवाद की भाषा बन जाए। हो सकता है कि मेरी कल्पना में कोई अतिशयोक्ति हो, लेकिन सोच कर देखिए, आप पहले से ज्यादा बेहतर होने लगेंगे।